जैसे हर जहन को जंजीर से डर लगता है, पीरो मुर्शद मुझे हर पीर से डर लगता है। मकतबे फिक्र की बहुतात जहां होती है, तर्जुमा ठीक है तफसीर से डर लगता है। जिसमें तकदीर बदलने की सहूलत न मिले, ऐसी लिखी हुई तकदीर से डर लगता है। और जिससे चुपचाप ज़मीरों को सुलाया जाए, जिससे चुपचाप ज़मीरों को सुलाया जाए, ऐसे कमज़र्फ की तदबीर से डर लगता है। मैं ढूंढने को ज़माने में जब वफा